सरकार ने तालिबानियों के समर्थन कर दिया, आतंकवादियों के सामने समर्थन कर दिया। क्या गोडसे आतंकवादी नहीं है? आज गोडसे चल रहा है। महात्मा गांधी को गोली मारने वाला पहला आतंकवादी गोडसे है और वो आरएसएस का रक्षक बना दिया। तो दुख की बात यह है कि आज मैंने आपको बताया कि जो सिक्का है, भारत माता का जो दृश्य है, उस सिक्के के अंदर भारत माता के हाथ में से जबरन इन बीजेपी वालों ने तिरंगा छीन के और आरएसएस का झंडा दे दिया। मतलब सोचिए कितनी बड़ी दुख की बात है। तो ये बहुत दुख की बात है कि जिस तरीके से आज आरएसएस हावी है देश के ऊपर, ये बहुत दुख की बात है। और